Look at the beauty of a very peaceful village. This is a small road which connects to the main road. Here is Ibrahim. Hello Ibrahim. Hi. How you doing? Very good. Say hello. Bye. Ajo. Come and show the dera. ये जी देखें लकड़ियाँ पड़ी हुई हैं चूल्हा जलाने के लिए, कुछ पकाने के लिए। और ये जनाब भैंसों के अड्डे हैं जहाँ पे उनको बांधा जाता है। वो डॉगी है। इब्राहिम आपने आगे नहीं जाना, डॉगी काटेगा। ये जनाब यहाँ के बॉडीगार्ड हैं, ये जो है इधर हिफाजत करते हैं। एक वो सामने बैठा हुआ है। Hello Mustafa. Say hello. How you doing? Mustafa, this is your favorite animal? ये देखो कितने ज़्यादा छोटे एनिमल हैं और ये बड़े एनिमल हैं। और ये जो है ये इनकी खाने पीने का और इनकी सफाई सुथराई का इंतज़ाम करते हैं। Touch it. Very good. Mustafa, you like them? Mustafa, you like them? Look at me. Look at me. Talk to me first. Talk to me first. Video is making. You like them? Okay. Tell us something about them. इनके बारे में कुछ बताओ हमें। हाथ लगाते हैं पहले हमें बताओ तो सही ना इनके बारे में कुछ कि आपको ये कैसी लगती हैं। इनका कलर कैसा, क्या कौन सा कलर है? ओके और ये इनके सर पे कौन सा कलर है? वाइट कलर है ना बेटा। और इनका खाना कैसे है? खाना क्या खा रहे हैं ये? तूड़ी वंडा खाते हैं। यू वांना टच इट? टच इट? ओके टच टच। रस्सी पकड़नी।